which is very much we are facing problem nowadays due to the pandemic situation, COVID pandemic. You might have observed, or someone might have experienced in their family, like myself right now, just I had an experience. My sister's father-in-law just now expired because of this condition called as mucormycosis. Because of COVID-19 pandemic, which is, you can call it as an opportunistic infection, like COVID is part apart, like it is different part, but person is like suffering a lot because of mucormycosis, which is an opportunistic infection caused in COVID pandemic. So this mucormycosis nowadays, you all might be knowing this term. कि ये एक ऐसा कुछ इन्फेक्शन है जो कोविड पेशेंट्स में देखा गया है और उसके वजह से देर आर नाउडेज मेनी और डेथ्स विच आर टेकिंग प्लेस. ओके, सो दिस म्यूकरमाइकोसिस व्हाट इट इज एक्चुअली टुडे वी आर गोइंग टू नो अबाउट दिस. सो म्यूकरमाइकोसिस विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज जाइगोमाइकोसिस. नाउ जाइगोमाइकोसिस टर्म हैज बीन लाइक इट इज नॉट इन यूज nowadays. It is very well known by the name mucormycosis, and in general terms, informally, it is called as black fungus, that is kali burshi, like you can call it as in Marathi kali burshi. So zygomycosis is nothing but mucormycosis. So we are going to talk about the details in part 1 today. In part 1 I will explain you just what is the origin. What do you mean by mucor and what do you mean by mycosis? Okay, so here as you can see, it is mucormycosis, zygomycosis, black fungus. So mucormycosis kya hai? Mucormycosis is a fungal infection jo kisi fungi ki wajah se hota hai, jaise ki you might have heard about viral infections, bacterial infections. So abhi you might say like, agar ye fungal infection hai तो ये COVID-19 में क्या कर रहा है, बिकॉज कोविड इज अ वायरल इन्फेक्शन. बट दिस एज आई टोल्ड यू जस्ट नाउ, इट इज एन अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन. लाइक फंगल इन्फेक्शन अगर हम लोग देखते हैं, यू कैन गो थ्रू वन मोर वीडियो, द लिंक ऑफ विच आई एम शेयरिंग इट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वेर इन यू विल फाइंड वेरियस टाइप्स ऑफ फंगल इन्फेक्शन. के फंगल इन्फेक्शन कैसे कैसे होते हैं जो हम लोग आगे वीडियो के पार्ट में देखने वाले हैं. तो ये अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन है, मतलब उसको अपॉर्चुनिटी मिला क्योंकि पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम COVID-19 एंड सम इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स ऐसे होते हैं कि जिनमें ऑलरेडी इम्यूनिटी वीकन होता है, तो वैसे लोगों में इसको चांस जैसे ही मिलता है वैसे ही अपना अपॉर्चुनिटी ले लेता है एंड ये इन्फेक्शन होता है. तो ये एक फंगल इन्फेक्शन है, mucormycosis, which is caused due to fungi in the order mucorales. So mucoraceae is the family, matlab this fungi mucor, it belongs to the family mucoraceae. Okay, so zygomycota, so zygomycosis kya hai, ab ye modern fungal classification jo system hota hai, to research in that system, now zygomycota is not included in modern classification. Earlier it was there and it was known by the name zygomycosis, but according to the modern fungal classification, mucoraceae is the family of the fungi, so it is widely known as mucormycosis. Okay, so next we are going to talk about the content of today's video. We will just have an initial introduction, what is mucormycosis which we had, then what is mucor, mucor kya hai hum log dekhne wale hain, मोल्ड क्या होता है वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट, एंड माइकोसिस क्या होता है ये भी हम लोग देखने वाले हैं. तो इंट्रोडक्शन में हम लोग अभी देखेंगे, वी हैव जस्ट नाउ गॉन थ्रू द इनिशियल इंट्रोडक्शन ऑफ म्यूकर माइकोसिस. नाउ वी विल नो अबाउट व्हाट इज म्यूकर फर्स्ट. तो म्यूकर क्या है, म्यूकर एक, एज यू ऑल नो आई टोल्ड यू, इट इज फंगल इन्फेक्शन से ये फंगाए है. तो म्यूकर इज नथिंग बट इट इज एलर्जेनिक फॉर्म ऑफ मोल्ड. Mold, like it is belonging to the fungi, so it is allergenic form of mold which usually grows in thick patches. As you can see here in the picture, this is the exact structure of the mold.
बुरशी, ये तो सबने देखा होगा, मतलब ब्रेड पे जो फंगस जमा होता है, ओके, सो दैट इज नथिंग बट अ फंगाई, फंगल, ओके, फंगस। तो ये म्यूकर अगर तुम लोग देखते हो तो ये हम लोग जब इसको ग्रो करते हैं पेट्री प्लेट में तो ये ऐसे कॉलोनीज फॉर्म करता है एंड इट लुक्स लाइक दिस द ग्रोथ ऑफ म्यूकर। ओके, सो इट इज ग्रो इन द फॉर्म ऑफ थिक पैचेस एंड जनरली इसका एग्जिस्टेंस कहाँ पे होता है, एसी, ओके, एयर कंडीशनिंग के यहाँ पे, एचडी एसी, लाइक इट इज नथिंग बट हीटिंग वेंटिलेशन एयर कंडीशन सिस्टम्स, ओके, विच आर जनरली यूज इन वेरियस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स ऑल्सो एंड डक्टिंग ड्यू टू मॉइस्चर फ्रॉम कंडेंसेशन। सो अभी इससे तो तुम लोगों को पता चल चुका होगा कि हाउ मच इट इज रिस्की और हाउ मच इट इज डेंजरस नाउडेज टू सी इन एसी एंड हाउ। ओके, नेक्स्ट इज मोल्ड। मोल्ड क्या है? ओके, तो मोल्ड एक फंगस है, जैसे कि मैंने तुम लोगों को बताया म्यूकरमाइकोसिस फंगल इन्फेक्शन है और ये म्यूकर है जो कि म्यूकरमाइकोसिस को रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये म्यूकर क्या है? म्यूकर एक मोल्ड है जो कि फंगस है। तो ये जनरली कहाँ पे ग्रो होता है? इसका एग्जिस्टेंस हर जगह पे होता है, बट ये एग्जिस्टेंस इसका डेंजरस होता है, टॉक्सिक होता है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं, मतलब एक उसको कुछ नेसेसरी कंडीशंस होते हैं, जैसे कि हम लोगों को ग्रो करने के लिए कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स एक्सेट्रा थिंग्स आर रिक्वायर्ड, वैसे ही फंगस को ग्रो करने के लिए भी उसके अपने कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस होते हैं। तो जैसे ये क्या क्या सिम्टम्स हैं, मतलब क्या क्या टाइप्स हैं मोल्ड के, ये क्या क्या प्रोड्यूस करते हैं, क्या क्या साइड इफेक्ट्स हैं, तो ये एलर्जेनिक फॉर्म में होते हैं जो कि वेरियस एलर्जिक रिएक्शन प्रोड्यूस करते हैं। ये पैथोजेनिक फॉर्म में होते हैं, लाइक दे कॉज वेरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स, ओके, जो पहले से ही बीमार होते हैं, जो किसी अक्यूट इलनेस से सफ़र कर रहे होते हैं, उन लोगों में ये पैथोजेनिक होते हैं, मतलब ये हेल्थ इशूज ज़्यादा क्रिएट करते हैं। टॉक्सीजेनिक होते हैं मोल्ड्स, मतलब ये कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करते हैं जो कि डेंजरस होते हैं, मतलब वो डेथ तक भी जा सकते हैं, डेडली हेल्थ कंडीशंस को अराइज कर सकते हैं। ओके, सो नेक्स्ट वी विल सी के हेल्थ इफेक्ट्स क्या होते हैं, मतलब मोल्ड के कॉन्टैक्ट में अगर कोई पर्सन आता है तो क्या होता है। नाउ मोल्ड सेंसिटिविटी इज़ द फर्स्ट पॉइंट, कि कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं मोल्ड को, इमीडिएटली उनको रिएक्शन ऑब्जर्वेशन में आता है, मतलब उनको रिएक्शन दिखता है, बट कुछ लोग ओवर टाइम ये सेंसिटिविटी डेवलप करते हैं। और ये सेंसिटिविटी की वजह से क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं, चेस्ट और नेजल कंजेशन होता है, ओके, कफिंग, स्नीजिंग, व्हीजिंग, जनरली रेस्पिरेटरी ट्रैक से रिलेटेड है, सोर थ्रोट होता है, ओके, ड्राई सोर आई, स्किन पे इरिटेशन होना, हेडेक होना, ये इसके कॉमन सेंसिटिविटी के सिम्टम्स हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो ये इससे रिलेटेड इन्फेक्शंस क्या है। तो पहला तो ये जिनको प्री एग्जिस्टिंग लंग कंडीशंस होते हैं या फिर जिनका इम्यूनिटी कम होता है, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट, लाइक इम्यूनिटी जिनका कॉम्प्रोमाइज हो चुका है और प्री एग्जिस्टिंग लंग कंडीशन सच एज COPD, मतलब क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर। ये क्या होता है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर में? कुछ ऐसे रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन होते हैं या फिर शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होता है, पर्सन एक्सपीरियंसेस फटीग, थकावट होती है, एक्सरसाइज नहीं कर पाता पर्सन, वेट लॉस होता है, कफ होता है। तो दीज आर ऑल सिम्टम्स ऑफ COPD, दैट इज क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर। तो ऐसे सिम्टम जिन लोगों में है या फिर जिनका इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज हो चुका है, ऐसे लोगों में ये इन्फेक्शंस होते हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे रेस्पिरेटरी कंडीशन, मतलब रेस्पिरेटरी ट्रैक के प्रॉब्लम्स, कॉफिंग, स्नीजिंग, जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, ऐसे लोगों में ये जल्दी होता है। देन क्रोनिक कंडीशन क्या क्या है, जैसे कि कुछ इन्फेक्शन पहले से होना पेशेंट में, जैसे कि कैंसर, ओके, पल्मोनरी फाइब्रोसिस, न्यूरोटॉक्सिसिटी, प्रेगनेंसी कंडीशन, तो ये कुछ ऐसे कंडीशंस हैं जिनमें ये प्रोन होता है इन्फेक्शन। तो ये मोल्ड क्या होता है? अभी बहुत सारे टाइप्स ऑफ मोल्ड्स है, तो ये क्या है? अभी तुम लोग ये टेबल में देख सकते हो कि 12 मोल्ड्स यहाँ पे है। ओके, तो 12 मोल्ड्स में से अगर हम लोग नाम भी लेते हैं, एक्रेमोनियम, एल्ट्रिनेरिया, एस्पर,
देखोगे आगे, अभी ये 12 टाइप हम लोगों के इंटरेस्ट के नहीं है. ओनली दिस टाइप 8 विच वी आर टॉकिंग अबाउट राइट नाउ विच इज म्यूकर इज ऑफ एरिया ऑफ इंटरेस्ट फॉर टुडेस टॉपिक. सो अभी तुम लोगों ने कॉमन यहाँ पे सुना होगा, देखो पेनिसिलिन, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक सुना होगा. तो पेनिसिलियम एक मोल्ड होता है, एस्परजिलस भी सुना होगा किसी लोगों ने, तो कोई लोगों ने तो पेनिसिलियम एंड एस्परजिलस ये पहले सुने होंगे, म्यूकर शायद नहीं सुना होगा. तो पेनिसिलियम एस्परजिलस जो होते हैं जिनके वजह से कुछ इन्फेक्शन होते हैं, वैसे ही म्यूकर एक मोल्ड का टाइप है जिसकी वजह से म्यूकर माइकोसिस होता है. तो ये सारे टाइप्स हैं, देखो ये टॉक्सीजेनिक, जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया, कुछ टॉक्सीजेनिक होते हैं मतलब टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, कुछ एलर्जेनिक होते हैं एलर्जी प्रोड्यूस करते हैं, कुछ पैथोजेनिक होते हैं तो डिजीज प्रोड्यूस करते हैं. सो ये एक्रीमोनियम, ओके, एड्रेनालिया, तो एक्रीमोनियम टॉक्सीजेनिक है, एड्रेनालिया एलर्जेनिक है, ओके. तो ये देख सकते हो तुम लोग ये जनरली कहाँ पे ग्रो होते हैं, ओके, बाथटब, ओके, लीकिंग सिंक्स के यहाँ पे. तो ये मोल्ड ऐसे यहाँ पे ग्रो होता है. नेक्स्ट तुम लोग देख सकते हो, देखो क्रैक वॉल्स वगैरह में जहाँ पे मॉइस्चर होता है, यहाँ पे देखो ये जो कंडीशन तुम लोगों को दिख रहा है, ये फंगस कहाँ पे ग्रो कर रहा है, बिहाइंड वॉल पेपर्स एंड ऑल, ओके. देन नेक्स्ट तुम लोग देख सकते हो, लाइक दिस इज इंडोर मटेरियल सच एज फैब्रिक्स, कारपेट्स वगैरह पे. देन ये फ्यूजारियम जो है ये भी एक टॉक्सीजेनिक मोल्ड है जो कि वाटर डैमेज की जगह पे ग्रो होता है, घरों में जहाँ पे वाटर डैमेज होता है. सो ये जनरली तुम लोग अगर देखो यहाँ पे भी ऑब्जर्व करते हो तो वेट एरियाज में, तो ये तुम लोगों को दिखता होगा कि जैसे कि मैंने बोला कि कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस होते हैं जहाँ पे मोल्ड ग्रो करते हैं. तो ये स्पेसिफिक कंडीशन क्या है, जनरली लाइक मॉइस्ट एरियाज जीडीस, ओके, सारे चीज़ों में देखा होगा तुम लोगों ने अभी तक. तो ये कॉमन कुछ मोल्ड है जो तुम लोगों को पहले से पता होंगे, सुना होगा, एस्परजिलस, पेनिसिलियम, ओके. सो दिस म्यूकर इज अगेन अ एलर्जेनिक फॉर्म. ये क्या है, एलर्जेनिक फॉर्म है, ओके. नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि अभी म्यूकर तो हम लोगों ने देख लिया कि म्यूकर क्या है, फंगस है जो कि मोल्ड, मतलब इट इज अ मोल्ड विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सम प्रोड्यूसिंग सम एलर्जिक रिएक्शन, ओके, एलर्जिक कंडीशन. तो ये माइकोसिस क्या है, अभी म्यूकर तो हम लोगों ने देखा, अभी हम लोग देखेंगे कि माइकोसिस क्या है. तो माइकोसिस या फिर माइकोलॉजी जो होता है, माइकोसिस क्या है, ये एक फंगल इन्फेक्शन है, माइकोसिस प्लूरल फॉर्म है, एंड दिस फंगल इन्फेक्शन एंड माइकोलॉजी क्या होता है, ये फंगस का स्टडी होता है. तो माइकोसिस क्या है, माइकोसिस एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो फंगस के वजह से होता है, पैथोजेनिक फंगस के वजह से ह्यूमंस में भी और एनिमल्स में भी, ओके. तो ये जो है एनवायरमेंटल या फिर फिजियोलॉजिकल कंडीशंस जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि ये उसमें डिजीज कॉज करते हैं, ओके. तो ये बहुत सारे इन्फेक्शन, अब ये माइकोसिस ऑफन स्टार्ट इन द लंग्स और ऑन द स्किन, मतलब ये या तो लंग्स में स्टार्ट होता है या तो स्किन पे एग्जिस्ट करता है माइकोसिस, मतलब फंगल इन्फेक्शन. सो हम लोग इसके टाइप देखेंगे क्या है, ये पहला है सुपरफिशियल, जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा ये तो स्किन या तो लंग्स में, ओके. तो ये सारे फॉर्म्स तुम लोग देख सकते हो, सुपरफिशियल माइकोसिस जो कि स्किन पे एग्जिस्ट कर रहा है, सुपरफिशियल फॉर्म, ओके, वेरी सुपरफिशियल सरफेस ऑफ द स्किन. क्यूटानियस माइकोसिस, सो यू कैन सी इट इज जस्ट बीनीथ लेयर ऑफ द स्किन, सब क्यूटानियस, एज यू कैन सी द नेम, इट इज सब मीन्स बिलो द क्यूटानियस लेयर, दिस स्किन लेयर. एंड सिस्टमिक माइकोसिस, अभी ये है पेनिसिलोसिस, दिस वन. सो ये प्राइमरी पैथोजन के वजह से होता है, मतलब मेन पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो इसको रिस्पॉन्सिबल है. एंड दूसरा भी सिस्टमिक माइकोसिस ही है, बट ये प्राइमरी पैथोजन के वजह से नहीं है, इट इज़ ड्यू टू अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन, मतलब जैसे कि हम लोग अभी देख रहे हैं म्यूकर माइकोसिस जो कि अपॉर्चुनिस्टिक फंगल इन्फेक्शन है, मतलब कोविड एक्चुअल डिजीज है बट उसमें म्यूकर माइकोसिस हो रहा है. तो ये एक अपॉर्चुनिस्टिक फंगल इन्फेक्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं म्यूकर माइकोसिस, जो कि लंग्स को टारगेट कर रहा है. तो ये था जनरल इंट्रोडक्शन अबाउट मोल्ड क्या है, म्यूकर क्या है, माइकोसिस क्या है. अगले पार्ट में हम लोग देखने वाले हैं कि इसके साइंस एंड सिम्टम्स क्या होते हैं, ओके, इसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं.
क्या है, एवरी डिटेल वी आर गोइंग टू सी इन द नेक्स्ट पार्ट्स. सो स्टे ट्यून्ड विद अस फॉर द नेक्स्ट पार्ट्स ऑन द म्यूकर माइकोसिस. थैंक यू.